आज हम स्कैनिया गाड़ी स्टार्ट करने वाले हैं और अभी देखो लैपटॉप लगा के पूरा गाड़ी का सब कुछ चेक कर रहे हैं अच्छे से। और पहले तो बहुत तकलीफ हुआ गाड़ी स्टार्ट करने में और फिर आखिरकार स्टार्ट हो गया इंजन। लेकिन बहुत मेहनत लगा गाइस, बहुत मेहनत लगा। पहले तो स्टार्ट ही नहीं ले रहा था, पूरा डीजल लाइन में हवा भरा था। डीजल लाइन के ब्लीडिंग करने के बाद भी इंजेक्टर फेल हो गया। इंजेक्टर चेंज करने के बाद फिर जाके ये गाड़ी स्टार्ट हुआ।